Hello everyone, my name is Gushin and you're watching Nation Next. Today we are in conversation with Rohit Bharadwaj and Krishna Singh, who are starring in a new thriller web series called Myopia, which is going to be launched on Sky 9 OTT. So many congratulations to you both and welcome to the conversation. Thank you. Thank you so much. First of all, Rohit, a big, big congratulations to you from my entire team for being the 500 top influential people in Asia. So I, on behalf of my team, congratulate you on that. Thank you very much. Thank you very much, Gushin. So beginning with our conversation, Rohit, my first question to you is, you are known and remembered for your role as Yudhishthir in Mahabharata, which is, you know, a very famous series which you've been watched, especially during the lockdown, wo wapas revive hua, or hum sab, you know, we got accustomed to that again, both Mahabharata and Ramayana. So for an actor, you have added another feather to your hat by being a producer. So how is that transformation like? Transformation, it's not like a major transformation. It's like, see, we both are from the same theater, me and Krishna. Okay, yeah. We learned acting, we learned direction, we learned basically a proper filmmaking process. Right. Okay, that's how we learned. That's what theater is all about, learning the whole process of filmmaking. So after doing Mahabharata, I went to Indonesia, I worked there for 2 years, I came back from there, then I wanted to make my own thing, okay? Mm-hmm. Sometimes it happens with any actor. That there was a time when he start feeling, yeah, I have to do something for me, okay, for my own creativity. So that's how I went through, you know, I start meeting people, then I went through with a good script, then I thought, okay, this is what I'm looking for, then I start developing it. So it's basically a process of a beautiful thing called creativity, filmmaking. So, maine apna chance liya. So now the thing is coming out on 30th November, we all know. So let's see. अभी एग्जाम का टाइम खत्म, अभी रिजल्ट का टाइम शुरू, अभी तो रिजल्ट का टाइम है. हाँ, बिल्कुल. करेक्ट करेक्ट करेक्ट. सो कृष्णा भी ऐसे ही, हमने जब स्टार्ट किया था कॉन्सेप्ट, कृष्णा मैंने बहुत पहले ही सोच लिया था, जो एक कैरेक्टर है इसमें कृष्णा बताएगा उसके बारे में. वो मुझे और कोई समझ ही नहीं आया सिवाय कृष्णा के, और कृष्णा को इतना पुराना जानता हूँ, इतना साथ में काम किया है और ट्रस्ट है एक दूसरे के ऊपर. वैसे कृष्णा आया, वैसे ही आपके पांडे जी आए, अरविंद आया, बाकी कृष्णा बताएगा अपने कैरेक्टर के बारे में. कृष्णा तू बोलना है या मैं अकेला बोलता हूँ? जैसे सवाल है, कोई टेंशन नहीं, अच्छी कैरेक्टर के बारे में बताओ मुझे. कैरेक्टर में ज्यादा रिवील नहीं करूंगा, वो सस्पेंस है, बहुत ठीक है. ओके. और बाकी अच्छी बात क्या थी कि जो रोहित भी कह रहा था ना कि जैसे इंडोनेशिया से आया और एक उतना महाभारत का हैंगओवर पूरा, तो हमारी बात होती थी कि कह रहे थे कुछ करना है मुझे वेब के लिए, तो कुछ करते हैं कुछ करते हैं. तो ये भी स्क्रिप्ट ढूंढ रहा था, कुछ अच्छा कंटेंट ढूंढ रहा था, तो ऐसे में ये मायोपिया की स्क्रिप्ट आई और फिर चीजें शुरू हुई. और अच्छी बात क्या थी कि हमारे साथ ये पंगा क्या हुआ बहुत बड़ा, कि उसी वक्त मोदी जी ने बोल दिया कि नोटबंदी का टाइम हो गया था, डीमोनेटाइजेशन. हाँ, कि भैया मित्रों नोटबंदी जो भी है. जस्ट हम शूट पे जा रहे थे और आई थिंक एक दिन पहले, रोहित एक दिन पहले हुआ था, ट्रेन में थे टेक्निकल टीम और बाकी कुछ एक्टर्स डायरेक्टर फ्लाइट में से लैंड कर चुके थे और रात में हो गया और हम रेकी पे जा रहे, वेरी क्लोज कॉल. हाँ, रेकी पे. और हमारा शूट था एक रामपुर, एक जगह है बढ़िया, बहुत ही प्यारी जगह है और ठंड का टाइम था. अब सोचो नोटबंदी हो गई है और हमारा सब कुछ क्रू वहां पहुंच गया, कास्ट एंड क्रू सब पहुंच गई है, होटल मैनेजमेंट सब कुछ. बट लकीली मोहित भाई है, वो भी प्रोड्यूसर है उसमें मायोपिया में, तो हमारा कुछ रुका नहीं, किसी को ऐसा लगा नहीं कि नोटबंदी थी बाहर, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं समाव चीजें मैनेज हुई. वो एक चैलेंज था हमारे लिए बहुत कमाल का. और कड़ाके की ठंड जो थी ना, उस ठंड में ऐसा होता था कि होंठ ठिठुर रहे हैं आपके. और खैर रोहित की तो बहुत सारी लाइनें हैं, वो शुरू से और आखिरी तक है और पूरा उसी कंधों पे शो है, तो वो आप समझ रहे हो, वो एक ठंड भी हो रही है, ठंड का माहौल सा भी है और उसमें एक्टिंग करना और शांडी का गर्मा गर्म जो है वो अपना अरविंद के जो है डायलॉग्स आ रहे हैं फटाफट से. और क्योंकि हम अंत तक ये कर रहे थे कि जितनी हमारी समझ है क्रिएटिविटी लेके कि बेहतर से बेहतर चीजें होती जाए. बिल्कुल बिल्कुल. तो पता नहीं, वो देखोगे तो आप बताओगे, बट जितनी हमारे में कैपेसिटी थी
कृष्णा एंड रोहित बोथ कीपिंग द सस्पेंस ऑफ द मूवी जैसे आपने पहले बोला, बट अगर आपको मूवी का एक जिस्ट बताना है कि वो क्या फीचर करती है तो आप दोनों उसे कैसे एक्सप्लेन करेंगे? नाउ दैट इट्स अ सस्पेंस एंड थ्रिलर बोथ, जैसा कि नाम में ही है कि मायोपिया, सब माया है। दिख सब नॉर्मल रहा है लेकिन सब माया है। कहीं ना कहीं जो मुझे लगता है, शायद रोहित भी पता नहीं उससे इत्तफाक रखता है नहीं रखता, लेकिन शायद रखता ही होगा, कि हम दिखते कुछ और हैं, होते कुछ और हैं। एवरी कैरेक्टर इन दिस सीरीज कुछ सस्पिशियस है, कुछ सर्च है, तो इसलिए जो टैगलाइन भी दी है वो बहुत सही जाती है। एक तो मायोपिया, उसके ऊपर से सब माया है, तो ये मेरे ख्याल से शायद किसी का दोहा भी है, कुछ शायद कबीर का है, पता नहीं किसका, लेकिन किसी का है कि सब माया है, वाकई में सब माया है। मतलब अगर आप देखो जो टाइम चल रहा है कोविड का या कुछ भी चल रहा है, तो हम यही कहेंगे कि सब माया है। तो हमारी मायोपिया भी है, उसमें हर हर किरदार अपने आप में कुछ है, तो सस्पिशियस है, सस्पेंस है, जो लाइफ में होता भी है, ड्रामा है। तो मैं एक ही शब्द में कहूंगा, एक लाइन में, वो सब माया है। सो जो आपने नाम रखा मायोपिया, ये बहुत ही मेडिकल टर्म है, मायोपिया, समथिंग व्हिच बिकम्स वेरी क्लोज टू योर, जो बहुत क्लोज टू योर आई कांटेक्ट एंड यू कांट सी इट। या द फिलोसफी, आई कैन टेल यू हाउ वी कैन कनेक्ट अ साइंटिफिक एंड फिलोसफिकल कनेक्शन। हमारे यहाँ हिंदी में बोलते हैं कि जो आंखों के सबसे नजदीक होता है या फिर आपके सबसे ज्यादा करीब होता है वही आपको धोखा देता है। क्या बात है। सो द बेसिकली जो आपके सबसे नजदीक होता है वही आप देखने में चूक जाते हैं। हिंदी में मायोपिया का मतलब होता है निकट दृष्टि दोष, शॉर्ट साइटेड, सबसे करीब होता है, आउट ऑफ फोकस हो जाता है, जो पास में होता है। ये लेयर्स हैं इस वेब सीरीज के, भी बहुत सारे लेयर्स हैं इसमें, इसके भी कैरेक्टर के बहुत सारे लेयर्स हैं। पास्ट है, फ्यूचर है, प्रेजेंट है, हेलुसिनेशन है, रियलिटी है, स्पिरिचुअलिटी है, इमोशंस है, ड्रामा है, डिटेक्टिव है, प्लस थ्रिलर है, मर्डर मिस्ट्री भी है, मैजिक भी है। तो एक मतलब इस वेब सीरीज में मायोपिया का है ही नहीं। साइंटिफिक मतलब इज योर कॉल, ओके, यू कैन गूगल इट, मायोपिया का मतलब ये निकलेगा। और अगर हिंदी फिलोसफी में जाएंगे तो कुछ और निकलेगा, फिर कैरेक्टर के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो और लेयर्स निकलेंगी। तो अगर आप देखेंगे तो आपको समझ आएगा कि राइट। सो जस्ट लाइक मायोपिया, ऐसे बहुत सारी वेब सीरीज आई है, जस्ट यू नो, जैसे कृष्णा राइटली मेंशन की ये लॉकडाउन में एवरीबडी घर पे रहते थे, सो वी मोस्टली फोकस्ड ऑन नेटफ्लिक्स या कोई प्राइम में, कोई अमेज़न में, कोई यू नो एवरीवेयर ऑन एवरी प्लेटफॉर्म वेब सीरीज वर वेरी यू नो इट हैड बिकम अ हाउस होल्ड थिंग, कि कुछ करने के लिए वेब सीरीज देखते। सो हाउ डू यू फील कि ये ट्रांसफॉर्मेशन फ्रॉम फिल्म टू वेब सीरीज, हाउ डू यू फील द फ्यूचर इज गोइंग टू बी लाइक? I was from TV industry, right? Yeah. I worked in Mahabharat. That was my, you know, peak time. That is your major, yeah. Okay. Then I went to Indonesia. Okay, Indonesia is the biggest online market, world's biggest online market. Okay. Right. So, अभी जो इंडिया में आ रहा है ना, इंडिया थोड़ा पीछे रहा है बाकी कंट्रीज से. Okay. ठीक है. तो इंडिया में जो आ रहा है कुछ भी unpredictable नहीं है. बाकी कंट्रीज में ऑलरेडी है। सो बेसिकली द पॉइंट इज दैट मैं खुद बहुत टाइम से, इट्स ऑलमोस्ट लाइक 6 इयर्स, मैंने खुद ही टीवी नहीं देखा है। मैं मूवीज भी वही देखने जाता हूँ, हॉल में जो देखने का मन होता है, वो बात अलग है, अभी कोविड है। तो जो ये इंटरनेट मार्केट है, नेटफ्लिक्स, अमेजोन और इनके वेब शोज, मैं पिछले 6-7 साल से देख रहा हूँ, और इंडिया में भी वही आ रहा है। यू नो दैट ग्लोबलाइजेशन जो हुआ आज से कुछ 5 साल पहले, तो You have no idea, I worked in TV, dude. TV ratings इतना गिर गया है, मतलब जो show हम करते थे तो 8-9 का rating होता था, अभी overall TV का rating 2 होता है, 3 होता है, तो बहुत बड़ा show हो जाता है। Okay. ठीक है? So that itself has changed over a period of time. Correct. So TV industry, और obviously अभी सबको phone पे देखना है, सबको smartphones चाहिए, सबको smart life चाहिए, किसी के पास टाइम नहीं है, तो ऑब्वियसली सब अपने फोन में, गैजेट्स में, लैपटॉप्स में सिनेमा देखना पसंद करते हैं। ये इंडिया में थोड़ा लेट हो रहा है, इनफैक्ट बाहर तो पहले ही हो चुका है। बिल्कुल।
मुझे तो पहले अगेन कमिंग बैक टू माय क्वेश्चन रोहित, हाउ डू यू फील द फ्यूचर इज गोइंग टू बी लाइक? हां ठीक है, हम पीछे थे बट नाउ दैट वी हैव ऑलरेडी स्टेप्ड इन द इंडस्ट्री, तो हम पीछे इन द सेंस टेक्नोलॉजी वाइज पीछे थे यार उन लोगों को हमारी टेक्नोलॉजी अकॉर्डिंग टू टेक्नोलॉजी स्पीकिंग फ्रॉम दैट एस्पेक्ट करेक्ट. तो हम लोग पीछे थे बट हम ऑलरेडी माइंड से इंटेलिजेंस से बहुत आगे हैं. कनेक्शन कनेक्शन नहीं था, अभी कनेक्शन हो गया तो जो भी जितना भी आगे है, इंडिया बहुत जल्दी प्रॉस्पर भी कर रहा है. वी ऑल नो दैट इंडिया ग्रो भी कर, बॉलीवुड इटसेल्फ ऑन सेकंड नंबर इन टॉप 10, ओके, उसके बाद बॉलीवुड आता है पॉपुलैरिटी में वर्ल्ड वाइड. मैं इंडोनेशिया में था, इंडोनेशियन सिनेमा खुद 5th नंबर पे है, नंबर 1 बॉलीवुड एंड बॉलीवुड. तो वो कनेक्शन नहीं था, वायर का कनेक्शन नहीं था, अदरवाइज तो हम लोग अपने में काफी सक्षम थे. स्पीड और डबल हो गई है. राइट कृष्णा, व्हाट डू यू फील कि हाउ इज द इंडस्ट्री गोइंग टू बी लाइक अभी जो हमारा फ्यूचर है? क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि पैंडेमिक इतने जल्दी तो नहीं जा रहा है. मूवीज थिएटर्स में आज भी यू नो या रेस्टोरेंट्स में वी आर स्टिल थिंकिंग अ सेकंड थॉट कि यार नहीं जाते, घर पे रहते हैं, व्हाट इफ समबडी इज अफेक्टेड, क्योंकि इतनी सारी डेथ्स भी हुई है, सब कुछ हुआ है. सो हाउ डू यू फील कि व्हाट इंडस्ट्री विल द वेब सीरीज और समथिंग व्हिच इज ऑन वेरियस प्लेटफॉर्म्स लाइक नेटफ्लिक्स और अमेज़न या सोनी लिव, हाउ इज द फ्यूचर गोइंग टू बी लाइक? यार नो डाउट फ्यूचर जो है वो ओटीटी है, ठीक है. क्योंकि जैसे रोहित ने बोला कि टीवी अब ऑलमोस्ट खत्म सा हो गया है. जैसे मेरी माँ, मैं दिल्ली में आया हूँ तो मेरी माँ टीवी देखती है, वो भी एक टाइम पे 6 शो देखती है, 5 मिनट ही देख लिया, 5 मिनट देख लिया. अब वैसा नहीं रह गया कि मतलब ना कि एक शो लगाया सब बैठे हुए हैं, पिन ड्रॉप साइलेंस है, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा. और जैसे रोहित ने बोला कि ओटीटी ऐसा हो गया कि अब घर घर में आ गया, फोन पे आ गया है. आजकल बच्चों की पेंडेमिक में पढ़ाई हो रही है फोन पे, ठीक है, उनकी जूम क्लास होती है, सब कुछ होता है. बट होता क्या है कि उसके थ्रू वो क्या देखते हैं, यूट्यूब, ठीक है. अगर घर में स्मार्ट टीवी है तो बच्चा जिद करेगा मुझे नेटफ्लिक्स देखना है, ठीक है, मुझे अमेजोन देखना है. अब मेरी एमएक्स पे एक सीरीज आई है जो भी रक्तांचल, मैं अपनी भतीजी को बोल नहीं पा रहा कि कह रही कौन सा है आप, कौन सा आपका किस पे आता है. मैंने कहा नहीं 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 तुम्हारे मतलब का नहीं, अभी मत देखो, क्योंकि गाली गलौज है, चीजें हैं. तो इसमें दोनों एस्पेक्ट है. देखो एक तो अच्छी बात है कि ओटीटी का ये अच्छा है कि एक फ्रीडम ऑफ स्पीच है, आप जो कहना चाहते हो आप वो बोल सकते हो, लिख सकते हो, दिखा सकते हो. तो उसमें कई बार ऐसा भी हो रहा है कि आप एक कोई शो देखते हो सिर्फ गालियां गालियां सुनने में आती हैं, वो भी खराब है. दूसरा ये, हाँ मतलब मुझे लगता है कि बड़े अच्छे अच्छे शो भी आ रहे हैं, तो ये है कि अब कुछ चीज रुकेगी नहीं. कई बार कई फिल्में बनती थी और वो डब्बे में पड़ जाती थी कि उतना, लेकिन अब आपने कुछ बनाया है, इसमें बजट डिपेंड नहीं करता, चाहे वो 50 लाख की हो चाहे 1 करोड़ की हो, जो भी है, अगर कंटेंट में आपके दम है और कंटेंट अच्छा है तो वो आज नहीं तो कल वो निकलेगा. तो मेरे को ये लगता है कि और अच्छे कंटेंट आने चाहिए, लेकिन फ्यूचर ओटीटी है और टीवी मतलब बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा फ्यूचर में. और अगर टेक्निकली बोले तो 20 मिलियन डॉलर्स की इंडस्ट्री है ये ओवरऑल इंटरनेट. और कोविड के बाद ये आई थिंक डबल हो रही है. सो 20 मिलियन एंड स्टिल काउंटिंग. काउंटिंग जस्ट द बिगिनिंग. क्योंकि कुछ अराउंड 42 करोड़ यूजर्स हैं जिनके पास फोन्स हैं, ये सब है. अभी भी हमारी पॉपुलेशन पूरी कंप्लीट नहीं हुई है. करेक्ट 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 करेक्ट. ये मार्केट तो यही मार्केट है नेक्स्ट. ट्रू ट्रू ट्रू. So again, Krishna, my next question is very fascinating to me. ये मैंने बहुत सोच समझ के पूछा है, because I myself have seen you in so many movies. जो you know you have had very notable roles in movies. Like आपका रामलीला में भी एक role था. Then there was Vicky Donna. मतलब बहुत ही highlighted movies हैं ये. They are all time favorites. तो उसमें especially speaking about रामलीला, you had a very negative role. And as per my research about myopia, you are playing the villain in the movie. So do you feel कि ये आपका forte बन गया and you've become more comfortable with playing negative roles? Yeah, ऐसा नहीं है. You highlight better in the roles. मुझे I mean personally as a viewer, I feel as an audience कि you are highlighted much better. आपका एक notable performance रहता है. You know you cite a particular person. कि यार I mean if he can play a negative role and you audience का tent रहता है ऐसा कि you know. कभी कभी हीरो याद नहीं रहता, बट somebody ऑन द स्क्रीन हु इज प्लेइंग अ नेगेटिव रोल वो याद रहता है.
So this is on my particular experience. नहीं, मैं एक बात शेयर करना चाहूंगा. जैसे रोहित से मेरी बात हो रही थी, तो इसमें ना कुछ करेक्टर में दो तीन वेरिएशन है. तो रोहित का था कि यार तू ये वाला पार्ट बहुत अच्छा करेगा, नो डाउट, नो डाउट. ठीक है, आंख बंद करके स्टैम्प पे लिख के दे सकता हूँ मैं. मैं कहा अच्छा, बट इसको उस वाले पार्ट यू नीडेड नो कन्विंसिंग, इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? नहीं नहीं, उन्होंने आपको बोला कि नहीं अच्छा ही लगेगा, तू यही कर. हाँ, बट एक थोड़ा सा लेयर है करेक्टर की. उसने कहा कि यार थोड़ा नेगेटिव जोन में तू, मतलब जो है ना, क्या कहते हैं कि है क्या, डोंट मूव योर हैंड. हाँ, तो उसमें उसने बोला. तो फिर मैंने कहा नहीं, मैंने फिर हुआ ठीक है, एक लुक टेस्ट भी दिया. देन इसे लगा नहीं यार. और जो आप कह रहे हो ना कि नेगेटिव जोन, ऐसा नहीं, हम तो एक्टर हैं ठीक है, और आप जिस सांचे में डालो हम ढल जाते हैं. तो मेरे लिए पहले शुरू में, जब मैं बॉम्बे में आया था, लोग कहते यार कृष्णा कैन डू कॉमेडी, यू नो, काइंड ऑफ सब टीवी टाइप कॉमेडी, की केले के छिलके फिसल गए और कॉमेडी हो गई. तो मेरा बिहेवियर भी ऐसा है, मैं बहुत ही हैप्पी गो लक्की टाइप, बहुत ही लाइट सा रहता है मेरा. अगर वैसा नहीं है, कोई भारी बात नहीं, ऐसा कि यू नो, ऐसा वाला नहीं. तो फिर मुझे लगा कि करते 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 जो नेगेटिव वाला है, मैं एक शो कर रहा था, वो भी था. तो उसमें कहते हैं करते करते ना एक मोमेंट है जहाँ पे कुछ लगा कि यार ये नेगेटिव सा अच्छा लगता है मेरे पे. तो कुछ नहीं हुआ, वो मेरे अंदर एहसास चेंज हुआ और सबकॉन्शियस में वो बात आ गई कि यार आई कैन डू नेगेटिव आल्सो. नेगेटिव रोल के बाद से मेरे पास नेगेटिव आ रहे थे. ठीक है, मतलब यू स्टूड आउट इन दैट रोल. हाँ, और मेरा फोर्टे था कॉमेडी. तो अब ऐसा हो गया कि आई कैन मिक्स, क्या कहते हैं, मिक्स वेजिटेबल. तो आई कैन डू यू नो कॉमेडी जैसा, मतलब हाँ हाँ. तो अभी अच्छा था कि आप चैलेंजिंग रोल दो और वैरायटी दो. तो लवर बॉय बना दो या कुछ भोला वाला से बना दो, ठीक है ना. तो रोहित ने वो कन्विशन दिखाया, तो इसमें आपके लिए सरप्राइज है, मतलब वो मिक्स मैच वेज है कुछ. कृष्णा, यू हैव, आपका मेजर एक्सपीरियंस मूवीज रहा है, एंड रोहित का मेजर एक्सपीरियंस सबसे ज्यादा रहा है टीवी सीरीज. तो आप जब दोनों ने कोलैबोरेट किया, तो एक पर्सन था जो मूवीज से आ रहा है कमिंग फ्रॉम द बिग स्क्रीन, एक पर्सन आ रहा है टीवी से स्मॉल स्क्रीन. तो ये दोनों का कोलैबोरेशन ऑन स्क्रीन आपने जो प्रेजेंट किया, हाउ वाज इट लाइक? सो आई जस्ट वांट टू सीक एंड आपका एक्सपीरियंस क्या था. ये बहुत ही गरीबों जैसी फीलिंग देता था, बड़ी स्क्रीन से आया तो ये मुझे ऐसे देखता था, हट, तू इस लायक नहीं है कि तू काम करे. नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि जब रोहित ये कर रहा था वेब सीरीज, तो ये इंडोनेशिया से आया था, यू नो, जहाँ पे मतलब लड़कियां सिर्फ ये चिल्ला रही हैं रोहित, इंडोनेशिया के रोहित, यूडी यूडी, आप समझ रहे हो, मतलब वो जो पूरी फील है, मतलब स्टारडम वाली जो फील है, मतलब आप जा रहे हो, लोग कपड़े फाड़ रहे हैं, आप स्टेज शो कर रहे हो. तो हम क्या है, फिल्में तो क्रांति होती हैं, ठीक है ना, रिवॉल्यूशन होता है, ठीक है. तो बट अच्छी बात क्या थी कि हमारा जो स्कूलिंग है ना, जहाँ से हमने थिएटर किया था, जो हमारे यू कैन से गॉडफादर एनके शर्मा फ्रॉम एक्ट वन ग्रुप है हमारा, तो हमारी जो सेंसिबिलिटी है, और मुझे लगता है कि चाहे वो टीवी का मीडियम हो, चाहे फिल्म का मीडियम हो, चाहे ओटीटी का मीडियम हो, एक्टिंग सब जगह हो, ठीक है. तो इसने झंडे गाड़े, तो इंडोनेशिया ने इसका वेलकम करा, वहां भी परचम लहराया. तो फिर हमारा ये था कि हमारी अच्छी बात क्या थी कि जैसे एक्टर्स को कैरेक्टर पे बैक स्टोरी पे काम करना पड़ता है, तो हमने बैक स्टोरी पे काम नहीं किया, हमारी बैक स्टोरी ऑलरेडी बनी हुई थी, ठीक है ना. हम सीरीज में दोस्त भी बने हुए, मतलब एक दोस्त है, लवेबल दोस्त, मतलब वैसे वाले. तो पता नहीं, आप देखोगे तो हमें वैसा नहीं लगा कि यार इसकी बैक स्टोरी क्या बनानी है, ऑलरेडी बैक स्टोरी बनी हुई है सालों की, इतने सालों से, 15 साल हो गए साथ में, तो वो दिख जाता है लुक में, या अगर ये सीन में नाराज है तो हल्का सा लुक जाता है. तो वो बहुत ऑर्गेनिक था, मतलब वो, तो वो अंडरस्टैंडिंग आप दोनों में ऑलरेडी थी. तो हाँ, वो ऑलरेडी वो हमारी केमिस्ट्री थी, बस आपको एक्शन बोलना था और पता नहीं मैजिक, एवरीथिंग वो बस गो विद द फ्लो वाला हो गया आप दोनों के साथ. ओके, so that works. COVID times mein the lockdown, this has become the new normal, taking precautions, everything, lives have changed a lot for each business sector. Aapko kya lagta hai ki hamari jo film industry hai, Bollywood hai ya TV hai, usko kitna time lagega revive hone mein, because the pandemic is still ongoing, abhi khatam nahi hua hai. So if we speak about revival, how long do you think shooting start ho gayi hai, bahut cheeze ho gayi hai,
बट स्टिल हाउ हाउ मच लॉन्ग डू यू फील कि रिवाइवल लगेगा उसको समय? आई थिंक टू बी ऑनेस्ट विद यू, वी ऑल नो दैट अभी तक वैक्सीनेशन नहीं आया. ओके, ठीक है, तो व्हाट आई एम एक्सपेक्टिंग अनदर 3-4 मंथ्स कोई ना कोई कंट्री तो वैक्सीनेशन कंप्लीट कर ही लेगी. कई कंट्रीज के थर्ड ट्रायल भी पूरे हो गए हैं, सेकेंड ट्रायल साथ चल रहे हैं, तो वैक्सीनेशन एक बार आ जाए उसके बाद ही मुझे लगता है कि वो जो हमारे मन से और दिमाग में डर बैठ गए हैं सबके, डर तो इसलिए डर तो है ही है. देखिए इतना टाइम हो गया है, ऑलमोस्ट अ ईयर नाउ, और जब तक वैक्सीनेशन आएगा 1 साल से ऊपर हो जाएगा. तो और मुझे भी यही लगता है कि मैं तो ये भी नहीं बोल सकता कि आप इस बारे में मत सोचो, क्योंकि ऐसे अगर मैं बोलने लगूंगा तो सबको लगेगा कि मैं सेल्फिश हूँ, थिएटर में आओ मूवीज देखो, मैं वो प्रमोशन कर रहा हूँ. तो वो वैसे भी अनसेफ है, और रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बोलना इट्स नॉट करेक्ट. मुझे ऐसा लगता है एक बार वैक्सीनेशन आ जाए, वैक्सीनेशन प्रॉपरली कंट्री में चला जाए सबके पास, उसके बाद कौन सा वायरस कैसा वायरस यू नो, तो जाके कंप्लीटली हमारी बॉडी माइंड और वो जो डर बैठ गए हैं वो जाएंगे, उसके बाद ही कुछ अच्छे से स्टार्ट होना चाहिए. थिएटर शुरू हो गए हैं बट ऑक्यूपेंसी लिमिटेड है, सबको डर भी है, अभी ऊपर नीचे तब तक फ्लक्चुएशन चलता रहेगा. पता नहीं, मैं इस बात से थोड़ा सहमत करता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि ना जैसे मैं 8 महीने पूरा बॉम्बे में रहा था और फिर मैं गोवा गया, थोड़ा सा मेरा डर खुला, तो अब मैं दिल्ली में भी मैंने देखा और बॉम्बे में भी देखा, अब ना लोगों के जहन से डर गायब हो चुका है. तो मुझे लगता है कि अब ये तो है कि भाई जो जो बेसिक चीजें हैं वो आप करो, ठीक है, मास्क लगाओ, सैनिटाइज करो, लेकिन क्या है कि घर तो आप बैठ नहीं सकते. जैसे मैंने इस बीच में 2 फिल्में करी, एक छोटे बजट की एक बड़े बजट की, तो हमारी उसमें शो मस्ट गो ऑन. तो मुझे लगता है कि डर था पहले, लेकिन अब डर जिस पे बीत रही है उसको डर है, ठीक है. जैसे अभी मेरे 2 दोस्तों को कोविड हो गया है, ठीक है, बट वो घर पे कर रहे हैं, तो मेरा भी डर खुल चुका है. लेकिन कल को आप पे बात आएगी तो अलग बात है, मुझे काम तो करना पड़ेगा. अब कोई मुझे शूट का फोन आएगा तो मैं करूंगा, ठीक है ना. मैं ऐसे नहीं कहता कि नहीं मैं घर बैठा हुआ हूँ मैं नहीं करूंगा. तो जो बड़े सेटअप है जहाँ पे स्टार बड़े बड़े हैं, तो वहां पे क्या है वो प्रॉपर कोविड टेस्ट कर रहे हैं, ये सब कुछ कर रहे हैं, उसके बाद शूट हो रहा है. लेकिन फिर भी अगर होना है तो हो ही जाएगा. बिल्कुल बिल्कुल. तो वो है कि आप एक बेसिक जो प्रिकॉशन है वो लेके चलो, और चीजें रुकती है नहीं, तो मतलब सिर्फ मार्केट में आपके सर दिख रहे हैं, इतनी भीड़ है मार्केट में, छोले भटूरे खुल गए हैं, कुलचे खुल गए हैं, कुछ भी खा लो आप, कोई वो नहीं, मतलब बिना चल रहा है मतलब. बट ठीक है, जीना पड़ेगा इसके साथ. वैक्सीन का बात है, कोई कह रहा है मार्च में आएगा, कोई कह रहा है कब आएगा, तो किसी को पता ही नहीं है, मतलब वैसा है. राइट, सो बोथ ऑफ यू रैपिंग अप दिस इंटरव्यू, आई कांग्रेचुलेट ऑन योर वेब सीरीज. आई होप सबको बहुत पसंद आए. आई विल वॉच इट माईसेल्फ, वी ऑल टुगेदर विल वॉच इट, मी एंड माई टीम. सो अगेन बोथ ऑफ यू अ बिग बिग कांग्रेचुलेशंस टू यू, एंड आई विश यू बोथ ऑल द बेस्ट, एंड प्लीज कीप सेफ एंड कीप एंटरटेनिंग अस. Thank you so much. So, मैं आपको first of all happy Diwali to you and your audience जो आपके ये channel देखती है, and to your team. And मैं बस यही request करूँगा कि हमारी film, मेरी कृष्णा की और हमारी पूरी team की film Myopia web film web series on Sky 9 30th November 12 PM streaming. तो please आप Sky 9 download करें और देखें और अपना feedback दें कि आपको मायोपिया सब माया है कैसी लगी. थैंक यू सो मच भाई, थैंक यू सो मच, आपने हमें अपने शो में बुलाया, और आपकी पूरी टीम को मतलब बधाई. और मतलब मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा आपकी ऑडियंस से और मेरी ऑडियंस से या रोहित की ऑडियंस से कि मायोपिया सब माया है स्काई 9 ऐप पे 30 नवंबर को दिन में 12 बजे, तो लोड कर लीजिए, देखिए, और हैप्पी न्यू ईयर, होली, सब कुछ हो. Subscribe to Nation Next YouTube channel and press the bell icon to get regular updates from Nation Next.
Also like Nation Next Facebook page and follow us on Instagram and Twitter.